तो आप भी 300 रुपए में एयरपोर्ट्स प्रो की कॉपी को मीशो से खरीद सकते हो, जो कि काफी तगड़ी प्रोडक्ट मुझे लगी यार। मैंने मंगवाया, काफी अच्छे, इसका ब्रांड न्यू कंडीशन में डब्बा है, अनयूज्ड प्रोडक्ट मुझे मिला। मैंने उसे हटाया, खोला, उसके अंदर मुझे एप्पल एयरपोर्ट्स प्रो मिले। नीचे आपको लाइटनिंग केबल मिल जाएगी और उसके नीचे डॉक्यूमेंट लिखेंगे जिसमें चाइनीज में सब्सक्राइब लिखा हुआ था चैनल के लिए। बात तो सही है। और जैसे ही मैंने उस सबको हटाने के बाद एप्पल एयरपोर्ट्स प्रो को यूज किया यार, मैं सच बोल रहा हूँ 300 रुपए के हिसाब से मुझे एक्सपेक्ट नहीं था इतनी अच्छी क्वालिटी आपको ये एयरपोर्ट्स देगा। आप इसको कंपेयर कर सकते हो किसी भी 1000-1500 वाले ईयरबड्स के साथ, यानी कि आप 300 रुपए में 1000-1500 वाली चीज को बिल्कुल ले सकते हो। साइड की ओर इसमें आपको सेंसर्स मिल जाएंगे जिसको आप टच करोगे तो गाना आगे पीछे वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हो। साथ ही इसमें आपको क्वालिटी जो काफी अच्छी मिलने वाली है, प्लास्टिक बिल्कुल भी चीप फील नहीं करेगा। 300 की जगह अगर आपको ये 400 में भी मिलता है, मैं बोलूंगा बिल्कुल आप इसे